तो आज सील मुर्गों के केजेस बना लिए मैंने। तो सबसे पहले तो यार सामान वगैरह मैं ले आता हूँ, सामान आ जाता है जिसमें जालियां और दरवाजे आ जाते हैं। उसके बाद यार हमारा भाई आ जाता है, काम शुरू कर देता है। तो सीमेंट का यार मसाला बना के यार वो लगाने शुरू कर देते हैं। उसके बाद सबसे पहले तो यार पहली ईंट रखते हैं। खुडों का साइज यार मैं सोच रहा था क्या बनाऊं, तो मेरे भाई ने मुझे बताया यार 10 फुट की जगह 5x5 के 2 खुडे बना लेते हैं। तो हमने पहले तो यार ये बुनियाद रखी थी। बुनियाद आप देख सकते हो, ये 5 फुट का दरवाजा है और खुड्डा है। खुड्डे बनाने के बाद उसके बाद छत की बारी आ जाती है। छत का काम करने के बाद अगले दिन ये चेक कर सकते हो, मैं खुडों को पानी लगाता हूँ अंदर से। ये चेक कर सकते हो यार, इसके अंदर 3 मुर्गियां और 1 मुर्गा सुकून से रह सकता है, एक ड्रायो सेट। तो उसके बाद आप ये देख सकते हैं 5x3 फुट का ये खुड्डा है। सुबह 9 बजे यूट्यूब पे हमारा फुल व्लॉग अपलोड होएगा, वो जाके देख लेना। सारे आपके सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। तो मैं मिलता हूँ।